20 लाख तक कमा सकते हो एक पोल्ट्री फार्म से। 1000 पोल्ट्री फार्म से आप लोग साल में 20 लाख रुपए, ठीक है, मजाक कर रहा हूँ दोस्तों। पहले एक मैंने वीडियो बनाया था 5 लाख रुपए इनकम कर सकते हो पोल्ट्री फार्म से, तो उसमें मैंने ये नहीं बताया कि आप लोग 1000 पोल्ट्री से 5 लाख रुपए कमाओगे। मैंने कहा था कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग पोल्ट्री लोगे तभी कमा पाओगे, एक गवर्नमेंट जॉब वालों से भी ज़्यादा कमा सकते हो, ठीक है, 1 साल के अंदर, वो मैंने बताया था। तो लेकिन आप लोग कह रहे थे कि क्या पागल हो गया तू, 5 लाख रुपए तो मैंने बोला था, लेकिन वहाँ पर मैंने क्वांटिटी नहीं बताया था कि कितना पोल्ट्री पालोगे तो आपको 5 लाख रुपए इनकम होगा, ठीक है। वहाँ पर मैंने सिर्फ बताया था कि 5 लाख रुपए इनकम कर सकते हो पोल्ट्री फार्मिंग से।